फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मिंकीज़ किचन में। आज मैं हल्दी वाली चाय की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। हल्दी वाली चाय कफ, खांसी, जुकाम, सांस लेने में प्रॉब्लम सभी में लाभदायक है। हल्दी के काफ़ी गुण हैं, आप देखते हैं। चलो मैं रेसिपी बताती हूँ। जिसे भी जल्दी खांसी होती है, कफ होता है, इसकी 2-3 बार आप चाय बना के पिएंगे तो आपको एकदम आराम मिलेगा। इसके लिए मैं पहले चाय की तैयारी कर रही हूँ। मैं 2 कप पानी ले रही हूँ। दो कप पानी में मैं 1.5 कप दूध लूँगी। पहले हम इसे अच्छी तरह से बॉईल करेंगे। इसे अच्छे से बॉईल करेंगे। जब तक ये बॉईल होता है मैं आपको बताती हूँ इसमें मैं क्या क्या मिक्स करने वाली हूँ। मैंने ये लिया है जिंजर, इसे मैंने पीस लिया है। इसमें इलायची, काली मिर्च, हल्दी और शुगर अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। हल्दी हम कैसे यूज़ करेंगे चाय में, मैं अभी बताती हूँ। और मैंने टाटा टी प्रीमियम टी ली है। ये काफ़ी स्वाद में अच्छी रहती है। दूध और पानी बॉईल हो रहा है। अब दूध बॉईल होने लगा है। पानी के साथ मैं आधा चम्मच चाय पत्ती डाल रही हूँ। काली मिर्च पिंच ले सकते हैं, ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है ऑलरेडी क्योंकि गरम मसाले हैं। इलायची और पिसा हुआ अदरक, इसका काफ़ी फ्लेवर आ जाएगा। इसे अच्छी तरह से उबालिए। अच्छी तरह से जब कढ़ जाएगा तो हम चीनी ऐड करेंगे। सारा फ्लेवर इलायची, अदरक, काली मिर्च का इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा अगर हम अच्छी तरह से इसे बॉईल करते हैं। धीमी आंच पे इसे कीजिए। जितना अच्छी तरह से बॉईल होगा उतना अच्छा इसका फ्लेवर आएगा और सारे जो अदरक इलायची के गुण हैं सब इसमें मिक्स हो जाएंगे। अब इसमें मैं चीनी ऐड करूँगी। मैंने 1 चम्मच ली है, आप अपने स्वाद अनुसार लीजिए। चाय सभी की फेवरेट होती है, अदरक वाली चाय, इलायची वाली चाय। अब नया मैंने ट्राई किया है हल्दी वाली चाय और प्रैक्टिकली भी मैंने इसे काफ़ी बार यूज़ किया है और सभी मैं अपने रिश्तेदारों और फ्रेंड्स को यही सजेस्ट करती हूँ। जब भी सर्दी खांसी लगती है तो यही वाली चाय बोलती हूँ और वो इसे अपने डेली रूटीन में लेके भी आते हैं और उसका रिज़ल्ट भी बताते हैं मुझे। आप भी ट्राई कीजिए, बहुत इजी है। अगर आपके गले में दर्द है उसके लिए आप नमक वाली चाय पीजिए। नमक और चाय का स्वाद भी मिल जाएगा और नमक से क्या गला हमारा ठीक हो जाता है। डॉक्टर बॉयल गार्गल करने के लिए बोलते हैं नमक डाल के, तो उसकी जगह हम चाय भी पी सकते हैं नमक वाली।
तो नमक वाली चाय कैसे बनाते हैं मैं वो भी आपको बता देती हूँ। काफ़ी बॉईल हो गई है, अब इसे मैं छान लेती हूँ। बंद कर दो। अभी चाय पीने से पहले हम इसमें चुटकी भर हल्दी लेंगे। चुटकी भर हल्दी थोड़ी कड़वी होती है इसलिए, और इसे मिक्स कर देंगे। ये हमारी हल्दी वाली चाय रेडी है। ये हल्दी वाली चाय आपकी रेडी है। यकीन मानिए आपकी सर्दी खांसी जुकाम सब एक दिन के अंदर दूर हो जाएगा। आप इसे 3 बार दिन में पीजिए, चुटकी भर लीजिए, बिकॉज़ ये बहुत गर्म भी होती है, इसलिए इसका फ़ायदा होगा। आप भी ट्राई कीजिए, आप चाय को एंजॉय कीजिए। मैं आपको नमक वाली चाय भी बताती हूँ। उसके लिए नमक वाली चाय गले के लिए बहुत ही अच्छी रहती है, इसलिए आप भी चुटकी भर नमक गरम गरम चाय में मिक्स कर दीजिए। आपका गला दर्द दूर हो जाएगा इससे, और सर्दी खांसी में काफ़ी आराम मिलेगा। थैंक यू गाइस।